एक नस यहाँ दबी है, दोस्तों यहाँ दर्द करेगी, डॉक्टर इधर दर्द साहब करेगी, द्वारा इधर करेगी, यहाँ से होती हुई हाथ में गर्दन का इलाज आएगी, करते हुए उंगली तक आएगी, यहाँ से दबी एक नस। ठीक है, ये प्रॉब्लम और ये प्रॉब्लम दोनों आप अलग है। देख सकते हैं। इससे सर में दर्द भी होगा। डॉक्टर साहब के लिए एक कमेंट जरूर करें। सांस लो, सांस, गुड, ब्रीद इन ब्रीद आउट, बेटर, ऑलवेज बेस्ट, करो, बहुत और बढ़िया। घर पे प्रैक्टिस ना करें। और अच्छे डॉक्टर से ही इलाज और करवाएं ढीला, और ढीला, तो अच्छा और रिजल्ट ढीला, और मिलेगा। ढीला, हर चीज़ में मिलेगा अच्छा रिलीफ।